और टॉपिक जो बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही इम्पोर्टेंट है एमसीक्यूज के रेफरेंस से, तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। हर साल इसमें अंदर एक एमसीक्यूज आता है, तो वो है जी हार्ड साउंड। क्या है? हार्ड साउंड। तो यकीनन ये वो साउंड्स होंगी जो प्रोड्यूस होंगी बाय द कंट्रक्शन एंड रिलैक्सेशन ऑफ द हार्ट। ओके, तो ये नहीं कि हार्ट से। और देखिए, आपको मेरी हार्ट की आवाज़ सुनाई दे रही है? नो। तो कैसे सुनाई देगी? स्टेथोस्कोप से। किससे होगी? तो देखो, ये स्टेथोस्कोप, ये पेपर में सवाल है, लैनिक ने स्टेथोस्कोप जो है वो डिस्कवर की थी। ओके, लैनिक। ठीक है। अच्छा, फिर इसके बाद आप, देर आर टू टाइप्स ऑफ हार्ड साउंड आमतौर पर। ठीक है, लेकिन फर्स्ट हार्ड साउंड और सेकेंड हार्ड साउंड। तो लब जो होगी ना, तो वो कौन सी होगी? वो होगी, फर्स्ट होगी, वो होगी लब। वो क्या होगी? लब। वो क्या होगी? लब। लेकिन बाद का ये थर्ड और फोर्थ साउंड भी सुनाई देती है, लेकिन आम हालत में फर्स्ट और सेकंड, और ये इसके अलावा कुछ केसेस में थर्ड और फोर्थ साउंड भी सुनाई देती है। तो जो पहली साउंड का नाम होता है, उस साउंड का नाम मैं यहाँ लिख देता हूँ, ये लब। ओके है। किसके थ्रू सुनाई देगी? स्टेथोस्कोप के साथ। अच्छा, अब टू साउंड्स ड्यूरिंग ईच कार्डिक साइकिल में दो होते हैं। अच्छा, ये प्रोड्यूस बाय द क्लोयर ऑफ हार्ट वारी। चलो, ये इंट्रोडक्शन, अभी लब का जिक्र नहीं किया कि हार्ट साउंड का इंट्रोडक्शन है। हार्ट साउंड जो होती हैं, दे आर लिसन बाय द स्टेथोस्कोप, और लैनिक ने इसको डिस्कवर किया था। फिर देर आर टू टाइप्स ऑफ द हार्ट साउंड। ठीक है, दीज, और ये कैसे प्रोड्यूस है? दीज आर प्रोड्यूस बाय द क्लोयर ऑफ हार्ट वाल। तो हार्ट वाल के क्लोज से, जब हार्ट वाल क्लोज होते हैं तो एक और वजह भी हो सकती है। देखिए, पानी ठहर रहा हो, बाहर निकल रहा है, अगर आप उसके अंदर रुकावट दे देंगे तो पीछे पानी में थरथराहट होगी कि नहीं होगी? अगर एक आप शार में पत्थर रखे हो तो पानी शोर मचा रहा होता है, थर थर ज्यादा कर रहा होता है। अगर एक स्मूथ नदी में जा रहा तो पूरी खामोशी से जा रहा होता है। ठीक है, तो इसलिए जब इसके हार्ट वाल बंद होंगे तो पीछे से जो ब्लड होगा तो उसके अंदर क्या पैदा होगी? थरथराहट, एसिरेशन होगी, वाइब्रेशन होगी, और उस वाइब्रेशन और एसिरेशन से भी साउंड पैदा होगी। नहीं समझ आई? तो फिर चले हम, लेट्स सी कि हार्ड साउंड जो हमने कहा कि मोस्टली दो हैं, लब और डब। ये देखिए, ये इस तरह लिखते हैं, लब और डब। ये पेपर में 3 दफा ये सवाल है कि जी हार्ड साउंड कौन कौन से होते हैं, हार्ड किस तरह साउंड करता है? लब लब लब, डब डब डब, डब लब, या लब डब। तो ये हमसे क्यों है ना, तो क्या होगा? लब डब। डब डब नहीं करेगा, लब लब भी नहीं करेगा, डब लब भी नहीं करेगा, लब डब लब डब लब डब लब डब। ओके, तो ये पेपर में एमसीक्यूज आया हुआ है। तो ये देखो, ये लब है। ठीक है ना, ये देखिए हमारे पास 4 वाल्व हैं। एक है जैसे कि ये राइट एट्रियम है, और ये क्या है? राइट वेंट्रिकल। ये लेफ्ट एट्रियम है और लेफ्ट वेंट्रिकल। ये दिल के 4 चैम्बर है। तो यहाँ पर ये है बाइकस्पेड, और यहाँ पर क्या है? ट्राइकस्पेड। ठीक है, तो ये इन्हें कहते हैं एवी वाल्व। क्या कहते हैं? एवी वाल्व। तो जब एवी वाल्व बंद होंगे, वो कब बंद होते हैं? जब वेंट्रिकल कंट्रैक्ट करते हैं। जब क्या करते हैं? कंट्रैक्ट करते हैं। ओके, तो जब ये कंट्रैक्ट करेंगे तो ये बंद हो जाएंगे। तो बंद होने से आवाज पैदा होगी। तो पहली आवाज किससे? एवी नोट से बंद होती है, और वो कब होती है? जब वेंट्रिकल कंट्रैक्ट करते हैं। जब, और मैक्सिमम कब होगी? जब मैक्सिमम इजेक्शन फेस होगी, कार्डिक साइकिल की मैक्सिमम। हाँ, तो वेंट्रिकल जब ये मैक्सिमम कंट्रैक्ट करेगा तो ये इतनी जोर से होगी तो मैक्सिमम साउंड पैदा होगी। अगर वो ईसीजी में पढ़ेंगे तो हम आपको बताएंगे, ईसीजी में ये पी वेव होती है, ये पी क्यू आर और एस, और ये टी वेव होती है। ये क्या होती है? पी वेव, ये क्यू आर एस टी यू। ठीक है, तो ये इसे कहते हैं क्यू आर एस इंटरवल। क्यू आर एस इंटरवल। ठीक है, तो वो कहता है कि आफ्टर क्यू आर एस इंटरवल ये साउंड सुनाई देती है। आफ्टर क्यू आर एस इंटरवल ये साउंड सुनाई देती है, और इसकी ड्यूरेशन एक साइकिल में कितनी? 0.15 सेकेंड होती है। याद होगी इसमें कोई, हर चीज एमसीक्यूज है। देखो, 0.15 सेकेंड एमसीक्यूज है। आफ्टर क्यू आर एस इंटरवल ये है। और ये देखिए, ये मैक्सिमम कब होती है? मैक्सिमम इजेक्शन फेस में।
तो फर्स्ट साउंड सबसे ज़्यादा पैदा होती है। ओके, तो फिर अब देखिए आपके पास आता है सेकंड साउंड। सेकंड साउंड का नाम क्या है बेटा? डब। देखिए डब, ड्यू टू द क्लोजर ऑफ द, क्योंकि हमने पहले कह दिया कि क्लोजर से, अब हमारे पास एक वाल किसके दरमियान है? वेंट्रिकल और एओर्टा के दरमियान, और दूसरा पल्मोनरी आर्टरी और पल्मोनरी आर्टरी और लंग्स के दरमियान। ठीक है, इसे कहते हैं पल्मोनिक और इसे कहते हैं एओर्टिक वाल, और इनके लिए एक ही लफ्ज इस्तेमाल किया, उसे कहते हैं सेमी ल्यूनर वाल। ओके, ये पढ़ा हुआ है। अब देखिए ड्यू टू क्लोजर ऑफ द सेमी ल्यूनर वाल। ठीक है, ये कब होता है? एट द एंड ऑफ वेंट्रिकल सिस्टोल। जब वेंट्रिकल सिस्टोल जो है वो खत्म होता है ना, है, तो फिर ताकि खून दोबारा वेंट्रिकल में ना आ जाए, उधर से ये फिर क्लोज हो जाता है, ये ऑर्टिक क्लोज हो जाता है। जब ये क्लोज होते हैं तो आपको एक साउंड सुनाई देती है, और उस साउंड का नाम क्या होता है? अपना डब। ओके, समझ आ गई? तो अब ये भी एमसीक्यूज आए कि मर है, ये अब नॉर्मल साउंड होते हैं। देखिए एक डॉक्टर सुनता है लब डब, वो एक्सपर्ट है, लब डब की आवाज़ आ रही है, लेकिन उसे पता लगता है जिनके खुद दिल पे, पता क्या डॉक्टर देख के कहता है ना, इसके दिल में ना सुराख है। उसे कैसे पता लगता है? उसे पहले शक पड़ता है किससे? स्टेथोस्कोप से, कि उसकी जो साउंड्स में चेंजेस आ जाती है, और जो एबनॉर्मल साउंड सुनाई देती है ना, नॉर्मल क्या है? लब और डब है, तो एबनॉर्मल साउंड जब सुनाई देंगी तो वो उसे क्या कहते हैं? मर कहते हैं। तो अब आपसे कोई पूछेगा कि मर क्या होता है, आप कहेंगे एबनॉर्मल साउंड। नॉर्मल साउंड कितने होते हैं? दो, लब और डब। लब किसकी वजह से होती है? एवी क्लोजर की वजह से होती है, और डब किसकी वजह से होती है? ड्यू टू सेमी ल्यूनर। अगर पेपर में 5 नंबर का सवाल आया हुआ है, ये 2016-17 में 5 नंबर का पूरा सवाल आता है कि राइट ए नोट ऑन हार्ट साउंड्स में। ठीक है, और एमसीक्यू तो हमेशा इनमें से एक लाजमी आता है। कभी लब डब पूछ लेगा, कभी स्टेथोस्कोप का पूछ लेगा, आएगा पेपर में से, कभी मर का पूछ लेगा। तो इस तरह जो है ना, ये हमारे पास ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। इज वेरी क्लियर? अंडरस्टैंड हो गया ना? तो इंशाल्लाह